हेलो दोस्तों, वेलकम टू द स्टडी विलेज ऑफिशियल चैनल। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एनटीपीसी के टाइपिंग के रिगार्डिंग। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं सोनी टाइपिंग सॉफ्टवेयर के बारे में कि सोनी टाइपिंग सॉफ्टवेयर पे कैसे टाइपिंग होती है और क्या ये एग्ज़ाम के लिए बेस्ट टाइपिंग वेबसाइट। यदि सोनी टाइपिंग वेबसाइट आप में डाउनलोड नहीं है तो क्रोम से डाउनलोड कर लीजिए और ओपन कर लीजिए। तो जैसे ही ओपन कीजिएगा तो इस तरह का इंटरफेस सामने आएगा। यहाँ पे लिखा रहेगा लर्न टाइपिंग, टेक टेस्ट और नंबर टाइपिंग। तो लर्न टाइपिंग पे आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही लर्न टाइपिंग पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ से आपको रीड इंस्ट्रक्शंस पे क्लिक करके ये ASDF की कैसे रखना है यहाँ पे देख लेना है। उसके बाद ध्यान से इसको देख लीजिए आप कि किस पे कौन सा की बटन रखना है, उंगलियों को ध्यान से देख लीजिए। उसके बाद हम लोग क्लिक करेंगे स्टार्ट लर्निंग पे। तो स्टार्ट लर्निंग को जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लर्न की इस पर ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख रहे होंगे कि VM ऐसे करके दिया हुआ है। ये इसको आपको प्रैक्टिस करना है। इसमें टोटल 18 एक्सरसाइज दिया हुआ है। ये 18 एक्सरसाइज को आपको प्रैक्टिस कर लेना है और एक बार नहीं, 2 बार 3 बार 4 बार करके सब सारा कर लेना है। आप 2 से 3 दिन में आपका हो जाएगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि प्रैक्टिस वर्ड्स पे जाएंगे। तो प्रैक्टिस वर्ड्स पे जैसे जाएंगे यहाँ पे देखिए कि A से शुरू होने वाला है, फिर B से आए, इस तरह से 2600 लेटर का अलग अलग से है। तो 2600 लेटर का आपको प्रैक्टिस कर लेना है। हर को 3 से 4 बार कर लेना है ताकि बढ़िया से रिवीजन हो जाए। इसको भी आपको करने में 3 से 4 दिन लग सकता है, लेकिन आप जितना जल्दी कर सकिएगा उतना बेटर रहेगा। उसके बाद हम लोग क्लिक करेंगे टाइप पैराग्राफ पे। तो टाइप पैराग्राफ पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे 50 पैराग्राफ टोटल दिया हुआ है। इसमें सारे लेटर दिया गया, कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा, सारे चीज़ का यूज़ किया गया है। ये एकदम एग्ज़ाम बेस्ड पैटर्न पे है। तो इसमें टोटल 50 एक्सरसाइज है। 50 एक्सरसाइज को आपको कम से कम 2 बार तो कंप्लीट करना ही है। आप देख लीजिए यहाँ पे टोटल 50 एक्सरसाइज है। ये 1 से लेकर 50 तक को आपको 2 से 3 बार कंप्लीट कर लेनी है। तो आपका बढ़िया प्रैक्टिस हो जाएगा और आप एग्ज़ाम में बेटर कर पाइएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखिएगा कि डीएक्टिवेट बैक स्पेस को डीएक्टिवेट कर लेना है। इसके बाद हम लोग बैक आएंगे और यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि आप नंबर टाइपिंग भी दिया हुआ है। तो नंबर टाइपिंग पे सिंपली क्लिक कर लेंगे और इसको भी प्रैक्टिस कर लेना है। तो जैसे ही नंबर टाइपिंग पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरह का इंटरफेस सामने आएगा। यहाँ पे देखिए 7788 ऐसे करके लिखा हुआ है। इसमें से 13 एक्सरसाइज दिया हुआ है। इन 13 एक्सरसाइज को आपको 5 से 10 बार करना है, एक बार नहीं, 5 से 10 बार कीजिएगा तो प्रैक्टिस हो जाएगा, अच्छा प्रैक्टिस हो जाएगा। उसके बाद आपका मिस्टेक होने का चांसेस बहुत कम ही रहेगा। तो इसको ध्यान से कर लीजिएगा। उसके बाद हम लोग फिर बैक जाते हैं। तो बैक जैसे ही जाएंगे यहाँ पे आप नीचे देख पा रहे हैं कि SSC इंग्लिश टेस्ट भी दिया हुआ है, SSC हिंदी टेस्ट भी दिया हुआ है। SSC हिंदी टेस्ट भी है, NTPC इंग्लिश टेस्ट है, NTPC हिंदी टेस्ट है। तो आप में से तो सारे कोई तो NTPC इंग्लिश टेस्ट में ही दे रहे होंगे क्योंकि इंग्लिश थोड़ा सा आसान पड़ता है, इसलिए हम लोग इंग्लिश पे ही प्रैक्टिस करेंगे। लेकिन बाकी जो किसी का हिंदी पहले से थे वो हिंदी पे भी कर सकते हैं। तो हम लोग NTPC इंग्लिश टेस्ट पे क्लिक कर लेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस सामने आएगा। इसी तरह का इंटरफेस एग्ज़ाम में भी रहता है, एकदम सेम टू सेम, कुछ भी थोड़ा सा भी चेंज नहीं रहेगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि इसमें सारा चीज़ दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे साइज़ आप चेंज कर सकते हैं। तो आप 24 पे करके मारिएगा तो सही रहेगा। डीएक्टिवेट कर लेना है बैक स्पेस को, ऑटो स्क्रॉल को ऑफ कर लेना है और 100 स्क्रॉल बार को ऑन कर लेना है। 300 वर्ड में कर सकते हैं या फिर जितना सेट करना उतना कर सकते हैं। टाइम देखिए यहाँ पे एग्ज़ाम में तो बेसिकली 10 मिनट टाइम होता है, लेकिन आप यहाँ प्रैक्टिस करने के लिए कितना भी कर सकते हैं। और मैक्सिमम इसमें दिया हुआ है, देखिए 30 मिनट तक का मैक्सिमम टाइम दिया हुआ है, लेकिन आपको 10 मिनट वाला ही प्रैक्टिस सेट लगाना है और डेली कम से कम 3 से 4 लगानी है। तो ये आपका प्रैक्टिस बेटर हो पाएगा और एग्ज़ाम में पास कर पाइएगा। अभी हम यहाँ पे आपको एक मिनट वाला टेस्ट लगा के दिखाएंगे और अपना स्पीड और एक्यूरेसी दिखाएंगे। तो बेसिकली हम तो 2-3 महीने से प्रैक्टिस में है, तो मेरा स्पीड अभी थोड़ा ठीक ठाक है। आप लोग कितने दिन से कर रहे हैं पता नहीं। तो यहाँ पे गो टू एग्ज़ाम पे आपको क्लिक कर लेना है। तो एग्ज़ाम मोड पे क्लिक कर लीजिएगा तो एग्ज़ाम पैटर्न इस तरह ही रहेगा, सिर्फ ऊपर में आपको लिखा हुआ रहेगा, नीचे उसको एज इट इज़ उतारते जाना है। तो यहाँ पे हम आपको 1 मिनट वाला एक टेस्ट अभी लगा के दिखाएंगे और अपना स्पीड और एक्यूरेसी दिखाएंगे। तो 1 मिनट पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं।
तो 1 मिनट वाला टेस्ट पूरा हो चुका है और यहाँ पे देखिए मेरा स्पीड और एक्यूरेसी सब बता रहा है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि 1 मिनट में हम टाइप किए हैं और टोटल 40 वर्ड टाइप किए हैं और मेरा नेट स्पीड है 41 वर्ड पर मिनट और ग्रॉस स्पीड है 41 पर मिनट, दोनों ही 41 है। एक्यूरेसी देखेंगे तो 98.75% है और एरर है 1.25%। अब एग्ज़ाम में ग्रॉस स्पीड को चेक किया जाता है और एक्यूरेसी होना चाहिए 95%। अब मिस्टेक कर सकते हैं आप, एरर हो सकता है 5% तक। तो मेरा तो अभी तो ठीक ठाक है और आप लोग का क्या है पता नहीं, आप लोग देख लीजिएगा अपना क्या है। और सोनी के सॉफ्टवेयर पे ही आप प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए क्योंकि इस पे थोड़ा सा हार्ड है और हार्ड वाला पे थोड़ा प्रैक्टिस करके जाइएगा तो एग्ज़ाम में इजी पड़ेगा आपको। तो इसलिए अभी से इस सॉफ्टवेयर पे प्रैक्टिस कीजिए। यदि आप डाउनलोड नहीं किए हैं तो क्रोम पे जाइए, वहाँ पे लिखिएगा सोनी सॉफ्टवेयर ट्यूटोरियल तो डाउनलोड हो जाएगा। ज़्यादा नहीं, 20-30 MB का है। आप मोबाइल पे भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन डेस्कटॉप स्क्रीन पे कीजिएगा तो और ज़्यादा बेटर रहेगा। तो रिजल्ट के भरोसे नहीं बैठना, अभी से तैयारी करते रहना है। टाइपिंग टेस्ट देते रहिए, अपना स्पीड और एक्यूरेसी को मेंटेन रखिए क्योंकि जब एग्ज़ाम आ जाएगा तो तुरंत से आप नहीं कर पाइएगा। अभी से इसको बनाए रखिए, रिजल्ट तो एक दिन आना ही है। यदि आपका 60 से 65 नंबर भी आ रहा है तो आप टाइपिंग अभी से करते रहिए। रिजल्ट आने के 30 या 40 दिन के बाद ही टाइपिंग टेस्ट होना है, तो अभी आपके पास काफ़ी समय है, अभी से प्रैक्टिस में रहिए। अभी से हम भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो देखते हैं अब एक रिजल्ट कब आता है और उसके बाद टाइपिंग टेस्ट कब होता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।